देखिए एमआई का एलईडी टीवी है। VGH सप्लाई जब इसका ड्रॉप करे, यहाँ VGH सप्लाई है 27 वोल्ट के आसपास, तो CKB लाइनिंग कटिंग करना पड़ता है। गेट जैसे CKB गेट हो गया, एक साइड का बायां, एक साइड का बायां साइड का इधर हो गया, देखिए यहाँ से यहाँ, और दाहिना साइड का यहाँ से यहाँ। इसमें क्या किया है कंपनी ने, जंपर दे दिया है। अब बीच से कट करके आप इसको फॉल्ट को दूर कर सकते हैं। देखिए इसमें क्या है, देखिए दो जगह, एक CKB लाइनिंग का सिस्टम यहाँ है, एक जगह यहाँ है, देख रहे हैं। एक साइड का इधर, एक साइड का इधर, एक साइड का इधर, एक साइड का इधर। अगर इंटरनल शॉर्ट होता है तो दोनों जगह कटिंग करना पड़ेगा और यहाँ से जंपर लेके जोड़ना पड़ता है।